एक बार एक पहाड़ी गांव में हर रविवार डॉक्टर नहीं आता था। गांव में एक बूढ़ी अम्मा थी जिनकी तबीयत हर बार उसी दिन बिगड़ जाती। कोई समझ नहीं पा रहा था, लेकिन एक बंदर समझ गया। नाम था गोलू। गोलू हर रविवार शहर जाता, डॉक्टर की खिड़की पर बैठता, घंटों इंतजार करता। एक दिन डॉक्टर ने नोटिस किया, वो बंदर हर रविवार क्यों आता है। डॉक्टर ने गोलू का पीछा किया और गांव पहुंचा। वहां जाकर देखा अम्मा तड़प रही थी। डॉक्टर ने इलाज किया, अम्मा बच गई। गांव वाले हैरान थे, एक बंदर ने जान बचाई। डॉक्टर ने गांव में एक बोर्ड लगाया, गोलू द साइलेंट मैसेंजर। अब हर रविवार गांव में फ्री क्लिनिक लगता है और बच्चे गोलू को प्यार से बुलाते हैं, डॉक्टर दादा का दोस्त जायूहारे।